आखिर ये हवा में पानी कहाँ से गिर रहा है। आपने ऐसा वाटरफॉल जरूर देखा होगा। ये दिखने में एक इल्यूजन सा लगता है। इसी वजह से वहाँ कई टूरिस्ट भी घूमने के लिए आते हैं। एक्चुअल में इसके नीचे एक ट्रांसपेरेंट पाइप होता है जिससे पानी फ्लो करता है और ऊपर जाकर नीचे गिरता है। दूसरा, आपने ऐसा वाटर फ्लो भी वीडियो में जरूर देखा हो। ऐसा लगता है कि ये पानी फ्रीज हो गया हो, लेकिन इसमें पानी बहता रहता है। इसको लेमिनार फ्लो बोलते हैं, जिसमें वाटर एक फिक्स अमाउंट में बाहर फ्लो करता है। ऐसा तुम भी बना सकते हो। एक गुब्बारे लो और पानी भरकर उस पर टेप चिपका दो और फिर उसमें होल करो, तो तुम्हें यही लेमिनार फ्लो देखने को मिलेगा। साइंस में दिलचस्पी है तो फॉलो जरूर कर लेना।